हेलो बच्चों, तो आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ दूसरी वीडियो, सेकंड वीडियो। इन फर्स्ट वीडियो वी हैव सीन अबाउट द बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ द वेक्टर, इन विच वी हैव सीन हाउ टू रिप्रेजेंट द वेक्टर्स लाइक इन टू फॉर्म्स, इफ मैग्नीट्यूड इज गिवन एंड इट्स डायरेक्शन इज गिवन, एंड सेकंड वे इज इन इट्स कोऑर्डिनेट सिस्टम। तो आज बच्चों सेकंड वीडियो में हम करेंगे डिस्प्लेसमेंट एंड पोजिशन वेक्टर। तो पोजीशन वेक्टर क्या होता है? पोजीशन वेक्टर बताता है कि फॉर एनी ऑब्जेक्ट व्हाट विल बी इट्स पोजीशन। तो मैं ग्राफ ड्रॉ कर लेता हूं। सो दिस इज एक्स एक्सिस एंड दिस इज अ वाई एक्सिस एंड वेयर बोथ एक्सिस मीट दैट इज अ ओरिजिन। नाउ बच्चों सपोज कोई भी ऑब्जेक्ट ए पोजीशन पे है, कोई भी ऑब्जेक्ट ए पोजीशन पे है, तो इसको हम वेक्टर की फॉर्म में कैसे लिखेंगे? सो वी राइट इट एज अ OA वेक्टर। सो नाउ व्हाट इज OA वेक्टर? OA वेक्टर इज अ पोजीशन वेक्टर ऑफ एनी ऑब्जेक्ट एट पॉइंट ए। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? अगेन इन लोअर क्लासेस लाइक इन 10th स्टैंडर्ड आपने पोजीशन किसी पॉइंट का पोजीशन मार्क किया होगा, लाइक तो ये P पॉइंट क्या बता रहा है? तो ये P पॉइंट बता रहा है आपको उसकी पोजीशन इन द कोऑर्डिनेट सिस्टम, दैट इट इज 2 यूनिट्स ऑन द X एक्सिस एंड 3 यूनिट्स ऑन द Y एक्सिस। सो यू कैन राइट इट्स पोजीशन एज 2, 3। इट इज अ कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट P। नाउ सेम वे वी रिप्रेजेंट दिस एज अ पोजीशन वेक्टर ऑफ A, बट लिटिल बिट डिफरेंस है। पोजीशन वेक्टर को हम As I told you in the first video, we represent any vector with the line, arrowhead line. Okay? तो हम किसी ऑब्जेक्ट की पोजिशन वैक्टर को एक लाइन से रिप्रेजेंट करेंगे जो दो चीजें बताएगा। फर्स्ट थिंग इट विल टेल यू द डायरेक्शन ऑफ द पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट ए विद रिस्पेक्ट टू ओरिजन, मीन्स ओरिजन के रिस्पेक्ट में वो किस तरफ है। So it is in this direction with respect to origin. Second thing, it will tell you at what distance it is standing from the origin. Means ये आपको ये linear distance बताएगा कितनी दूर खड़ा है object. जैसे हमने इसमें calculate किया था. So this is 2 unit and this is 3 unit. So using Pythagoras it will be under root 2 square 4 plus 9 under root 13 unit. So this distance is 30 unit. Same way, position vector will tell you the distance of this object from the origin. तो ये दोनों point we have covered in video 1. Suppose now. Now what does this indicate? This indicates the position vector of any object at point A. Mean to say, what is I cap? I told you in the previous lecture, previous video that on X axis it is X1 coordinate on X axis. So this will be X1 and this would be Y1. Okay, so this is a position vector, way of representation of position vector of any object. सेम वे लेट ना। तो बच्चों आफ्टर सपोज आफ्टर टाइम टी ऑब्जेक्ट जो है ए पोजीशन से बी पोजीशन तक पहुंच गया है, तो बी पोजीशन जो है उसका पोजीशन वेक्टर वुड बी समथिंग डिफरेंट। पोजीशन वेक्टर टेल्स यू द पोजीशन, यू कैन से पोजीशन इन द एक्स कोऑर्डिनेट एंड वे ऑफ रिप्रेजेंटेशन इज दिस। सो आफ्टर टी इट्स लेट इट्स पोजीशन वेक्टर इज नाउ, सो दिस इज द पोजीशन वेक्टर ऑफ ऑब्जेक्ट आफ्टर टाइम टी। नाउ
from two position vectors, how you will get a displacement vector. So what is displacement? Displacement is change in the position. Okay. Now बच्चों displacement vector क्या होगा? Final position minus initial position. So this is how much object have displaced. This AB represents the displacement of the object in time t. Now way to represent the displacement vector is AB vector. Now take care. In this form, if I write two points, O is one point, A is another point, and O is a position vector of object. Now always you have to take O सबसे पहले लेना. Starting point would be taken at the first, and final point will be taken at the last. So OA vector means from it is moving from O to A. It means from O to A. Same way OB vector will be from O to B. Arrow will be from O to B. This is the initial point and this is the final point marked. Now AB vector is from A to B. This is the starting position vector is A, OA, and final position vector is OB. So OB minus OA will be AB vector. So what is position vector of OB? That is x2 i cap plus y2 j cap. And you can subtract x1 i cap plus y1 j cap. Then if you subtract this i cap will come as a common. So there would be a x2 minus x1 i cap plus y2 minus y1 j cap. So this is the way to represent the position vector. तो बच्चों हमने कर तो लिया बट मुझे अभी भी थोड़ा बहुत समझ नहीं आ रहा कि ये आया क्या है, तो उसे थोड़ा सा और मैं एक्सप्लेन करूंगा. तो लेट्स टेक वन एग्जांपल. तो अगेन थोड़ा सा मैं फिर अकॉर्डिंग टू मैथमेटिक समझा दूं. व्हाई एवरी टाइम आई एम टेकिंग द एग्जांपल ऑफ व्हाट एवर यू हैव डन इन मैथ्स, बिकॉज दीज कंसेप्ट्स यू हैव ऑलरेडी डन इन 10th स्टैंडर्ड. दैट्स व्हाई to relate these things with the mathematics will make you to understand easily the concepts. Okay, ये आपके लिए नया है, ये आपने already कर रखा है, तो अगर हम दोनों को compare कर लेंगे तो ये आप easily accept कर लोगे. तो listen, दो point है मेरे पास, a 2.3 and second point is b 5.6. अगर मैं पूछूं व्हाट इज द डिस्टेंस बिटवीन ए बी, तो थोड़ा सा इसका व्यू देख लेते हैं. व्हाट इज द मीनिंग? इट सेज दैट वन पॉइंट इज ए मींस वन कोऑर्डिनेट इज 2, 2.3. दिस पॉइंट इज ए. ओके, दूसरा पॉइंट बी है जिसके कोऑर्डिनेट है 5.6. तो ये आपका पॉइंट बी पॉइंट है. So what is the distance between A and B? That is known as AB. So this distance you have to calculate between AB. And how you calculate it? That formula you have already done in 10th standard. Kya tha wo? Square root x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square. This was the formula. So is formula ke according aapka answer kya aa raha hai? तो आपका आंसर आएगा ए बी इज इक्वल टू एक्स टू 5-2 होल स्केयर प्लस 6-3 होल स्केयर. सो इट विल बी 9+9 अंडर रूट 18. सो दिस विल बी इक्वल टू 3√2 यूनिट्स. तो ये 3√2 क्या आया? ये आया इन दोनों का डिस्टेंस, डिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी पॉइंट. अब मैं सेम एग्जाम्पल को रिलेट कर रहा हूं. यहां आपको पोजिशन वैक्टर भी समझाया जाएगा इस एग्जाम्पल में, और आपको डिस्प्लेसमेंट वैक्टर भी समझाया जाएगा. तो इसको इसी क्वेश्चन को वे ऑफ राइटिंग क्या है, इंस्टेड ऑफ वन पॉइंट आई विल राइट इट्स पोजिशन वैक्टर.
ये मैं रन कर देता हूं। नाउ व्हाट इज अ पोजीशन वेक्टर ऑफ वन पॉइंट, सो इट वुड बी OA, बिकॉज पोजीशन वेक्टर इज ऑलवेज रिटन विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन। तो इस A पॉइंट का मैं पोजीशन वेक्टर लिखता हूं। सो इस ये A क्या है, यहां t जीरो पे जब टाइम स्टार्ट हुआ होगा तो ऑब्जेक्ट हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, A पोजीशन पे है। तो इसकी पोजीशन विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन क्या है, दैट इज नोन एज पोजीशन वेक्टर ऑफ ऑब्जेक्ट A। तो इसको मैं ऐसे लिखूंगा, सो दिस इज, तो इसको पोजीशन वेक्टर कैसे लिखते हैं, 2i कैप प्लस 3j कैप। डिफरेंस पता चल रहा है दोनों में, हाउ टू राइट द पोजीशन वेक्टर एंड हाउ टू राइट द कोऑर्डिनेट्स ऑफ एनी पॉइंट। सेम वे आफ्टर टाइम t इसकी पोजीशन हो गई b, तो b के कोऑर्डिनेट 5.6 है, बट पोजीशन वेक्टर क्या है, ये पॉइंट मेरा a था वैसे ही, अब आफ्टर टाइम t इट हैव रीच टू पॉइंट ओवर हियर टू द पॉइंट b। नाउ व्हाट इज द पोजीशन वेक्टर ऑफ b, दिस इज द पोजीशन वेक्टर ऑफ b। पोजीशन ये एक अकेला पॉइंट मार्क किया मैंने, ओनली पॉइंट आई एम मार्किंग, बट हियर आई एम राइटिंग इट्स पोजीशन विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन। सो ओरिजिन से एरो जाएगा अप टिल b, सो दिस इज अ वे टू रिप्रेजेंट पोजीशन वेक्टर ऑफ ऑब्जेक्ट एट पॉइंट b। तो OB वेक्टर क्या होगा, सेम वे 5i कैप प्लस 6j कैप। तो ये दोनों मैंने क्या लिख दिए, ये दोनों क्या है, पोजीशन वेक्टर्स। अंडरस्टूड। नाउ डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या होगा, ऑब्जेक्ट कहां से कहां गया है, ऑब्जेक्ट a से b तक गया है, a से b तक इन टाइम t। सो पोजीशन वेक्टर विल बी a b वेक्टर, स्टार्टिंग पॉइंट पहले लिखेंगे, फाइनल पॉइंट बाद में लिखेंगे। ये मैंने पहली वीडियो में बताया था, दिस इज अ ओरिजिन एंड दिस इज अ हेड, ओके, ऑफ अ पोजीशन वेक्टर। तो इसको हम कैसे लिखेंगे पोजीशन वेक्टर, सो दिस इज अ फाइनल पोजीशन वेक्टर, इसे हम किसे लिखेंगे, कैसे लिखेंगे डिस्प्लेसमेंट वेक्टर को, सो फाइनल पोजीशन वेक्टर माइनस इनिशियल पोजीशन वेक्टर, सो ओबी वेक्टर माइनस ओए वेक्टर। तो चलो इसे सॉल्व करते हैं, तो देखते हैं क्या आएगा आंसर। तो बच्चों देखो ये क्या आ गया, ये क्या आ गया, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। क्योंकि अगर ये वेक्टर है तो इसकी ऑब्वियसली डायरेक्शन भी होगी और मैग्नीट्यूड भी होगा, इट वुड हैव अ डायरेक्शन एज वेल एज मैग्नीट्यूड। सेम वे ये दोनों क्या थे हमारे पास, ये थे पोजीशन वेक्टर्स। अगेन बच्चों अगर ये वेक्टर है तो इसका भी मैग्नीट्यूड होगा और डायरेक्शन होगी। तो ये OA वेक्टर है, जब पोजीशन वेक्टर, इसकी एक डायरेक्शन होगी, डायरेक्शन क्या होगी, फ्रॉम O टू A। इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, ये मैंने पहली वीडियो में बताया, स्केयर अंडर रूट 2² + 3² तो इसका ये मैग्नीट्यूड आप फाइंड कर सकते हो। सेम वेज ये भी पोजीशन वेक्टर है, इसकी भी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड होगा, मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड करेंगे, अंडर रूट 5² + 6² एंड डायरेक्शन कैसे फाइंड करेंगे वो मैं बाद में बताऊंगा। तो ये है O से A तक पोजीशन वेक्टर, बट ये जो आया देखने में एक जैसे हैं, बट इनका मीनिंग अलग है। ये पोजीशन वेक्टर है, ये डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, मतलब ये बताएगा कि ऑब्जेक्ट A से B तक किस डायरेक्शन में चलेगा एंड कितनी डायरेक्शन कवर करेगा। तो कितनी डायरेक्शन कवर करेगा ये हम देख लेते हैं। तो किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड करते हैं वो मैंने आपको बता रखा है, सो इट विल बी अंडर रूट a² + b² सो इज दिस कमिंग सेम विच आई हैव कैलकुलेटेड ओवर हियर इन मैथ्स अकॉर्डिंग टू द मैथ्स फॉर्मूला, सो आंसर इज कमिंग सेम, ओके। यूनिट वुड बी मीटर और सेंटीमीटर, डिपेंड्स ऑन योर एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस व्हाट आर यू टेकिंग। सो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आपको मैग्नीट्यूड बताएगा कि कितना डिस्प्लेस किया है ऑब्जेक्ट ए से बी पे, सो 3√2 मीटर वो ट्रेवल करके गया ए से बी तक। और ये भी बताता है कि किस डायरेक्शन में वो गया, बिकॉज इट इज अ वेक्टर, सो किस डायरेक्शन में गया, फ्रॉम ए टू बी, यू कैन फाइंड इट्स डायरेक्शन,
वो मैंने अभी बताया नहीं कैसे डायरेक्शन फाइंड करते हैं, मीन्स एंगल कैसे फाइंड करते हैं, वो आप इस पार्ट को आप एक बार होल्ड पे रख सकते हो. ओके, सो नाउ क्लियर व्हाट इज अ पोजीशन वेक्टर एंड डिस्प्लेसमेंट वेक्टर ऑफ एनी ऑब्जेक्ट. तो थैंक यू बच्चों, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल फॉर द फर्दर वीडियोस. आई वुड बी ट्राई टू कंप्लीट होल ऑफ द सिलेबस इन लाइक दिस मेकिंग द वीडियोस. इट वुड बी वेरी हेल्पफुल फॉर माय स्टूडेंट्स. थैंक यू.